बस। ज़्यादा करता है बच्चा, ठीक है। सांस बाहर करो, छोड़ो, फिर से छोड़ो, दूसरे वाले में। इसको सीधा करेंगे दोबारा। जो दर्द है वो ऐसे चलता है, यहाँ से लेकर ऐसे तक, कभी इसमें आता है, कभी इस पाँव में आता है। पूरा बाहर, रहेंगी बाहर, फिर से सांस बाहर, एक बार और, छोड़, आ जाओ जी। ठीक लग रहा है?